ये शायरी आपके लिए है। कड़क चाय और मुखलस लोग कम ज़र्फ़ों के लिए नहीं होते। तसव्वुर तो फिर तसव्वुर है। रब के एक इशारे पर तो हकीकतें बदल जाती हैं। ये कौन सी किताब में लिखा है कि महबूब बेहतरीन ही होता है। महबूब बुरा भी हो सकता है और गुनहगार भी। मोहब्बत का काम होता है बस अपना लेना और हर ऐप को ढाँप देना। मोहब्बत महबूब को बदलने का नाम नहीं, उसको मौजूद शख्स में कबूल करने का नाम होती है।